Hi everyone, welcome to Elite Tutorials. We shall make the best use of this available time by standing in this free time. If you are not a student of Elite Tutorials and want the images of the textbook, you may call us on 9699599299 and we shall mail you the images. Okay, so let's continue from where we stopped in the last session. We completed permeability topic and we also understood the structure of root hair. Now, we looked for some important definitions and we also completed vascular bundles, xylem, phloem. So until now, we have completed a lot of topics that were related to water transportation of the plant. We have not yet reached to the food transportation part, but we've already completed the topics related to all the water transportation. Xylem, xylem ka structure, uske functions. Xylem के बाद phloem का structure, उसके functions, दोनों का difference between, फिर हमने बहुत सारे definitions किए, जैसे permeable, semi-permeable, impermeable क्या होता है, फिर हमने root hair का structure समझा, absorption of water समझा, there were so many topics that we've come across. Now today we start transport in plants का very new topic, that is movement in plants. Now, how does movement in plants takes place? See, there are basically 3-4 ways in which water, mineral, food, all these things are transported in the plants. If we only talk about water and minerals, तो उस हिसाब से ना जो important चीज़ है, जो transport होती है, वो है सबसे ज़्यादा that is diffusion, सबसे पहला way of transportation, दूसरा osmosis, तीसरा active transport. Now other than this, there are also topics like imbibition, which may or may not be important. So these are different ways in which water and minerals are transported. We start with the very first topic, that is diffusion. Chalo, let's understand. What is diffusion? Diffusion is movement of molecules. These molecules could be of solid, liquid or a gas. ये किसी भी चीज़ के मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, ये सॉलिड के मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, ये लिक्विड के हो सकते हैं या गैस के हो सकते हैं, एंड दे गो फ्रॉम रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू द रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन. सी, ये जो कॉन्सेंट्रेशन वर्ड है ना, ये ऑस्मोसिस में समझेंगे तब ज़्यादा मज़ा आएगा. इधर सिर्फ इतना समझो कि एक बहुत भरी हुई जगह से एक बहुत ही खाली जगह पर जब मॉलिक्यूल्स ट्रांसपोर्ट होते हैं, मूव करते हैं, उसको डिफ्यूजन कहते हैं. यू कैन अंडरस्टैंड डिफ्यूजन बाय द कॉन्सेप्ट कि मैंने एक ग्लास पानी में 4 ड्रॉप्स ऑफ इंक डाल दी, ब्लू इंक, तो पूरा का पूरा एक ग्लास पानी ब्लू कलर का हो जाएगा. इफ आई टेक अ बीकर फुल ऑफ वाटर, चलो लेट्स डू दिस एक्सपेरिमेंट, ठीक है, ये बीकर फुल ऑफ वाटर एंड I add 4 drops of blue ink in it. So, can I say that dheere dheere water will start becoming blue? Yes. Why? Because the molecules of the blue ink have moved from its higher concentration, concentration where they are present in the ink bottle, from its higher concentration to the lower concentration, that is water. वाटर तो ब्लू नहीं था ना, तो ऐसी जगह से जहाँ बहुत ज़्यादा ब्लू इंक था, वो कौन सी जगह थी? ब्लू इंक की खुद की बॉटल, ठीक है, और जहाँ पे बिल्कुल ब्लू इंक नहीं था वो कौन सी जगह थी? अ बीकर ऑफ वाटर. तो वो हायर से लोअर गया ना पानी, और फिर पूरा पानी ब्लू टर्न हो गया, तो दैट इज डिफ्यूजन. ये बहुत ही बेसिक है इसका ना. आई कैन गिव यू गैस का एग्जाम्पल, ये मैंने लिक्विड कर दिया, ठीक है, आई गिव यू गैस का एग्जाम्पल. गैस के लिए व्हाट यू कैन डू इज, रूम में जब इंसेंस स्टिक लगाते हैं, अगरबत्ती, तो पूरे रूम में थोड़े ही टाइम में अगरबत्ती का स्मेल स्प्रेड हो जाता है, दैट इज गैस टू गैस. रूम में क्या है? एयर. इंसेंस स्टिक से क्या निकल रहा है? एयर, गैस. सो कैन आई से एयर विच इज इन गैस स्टेट और स्मेल फ्रेग्रेंस विच इज ऑल्सो इन गैस स्टेट, गैस टू गैस स्प्रेड हो गया. अगरबत्ती का जो इंसेंस फ्रेग्रेंस है, दैट इज कॉन्सेंट्रेटेड, बहुत ही ज़्यादा है.
जो पूरे रूम में स्प्रेड हो गया और पूरे रूम के जो एयर मॉलिक्यूल्स हैं उसमें डिफ्यूज हो गया। अब समझा, यहाँ इंक कॉन्सेंट्रेटेड थी, पानी को ब्लू कर दिया, डिफ्यूज हो गया। फिर अगरबत्ती कॉन्सेंट्रेटेड थी, पूरे रूम में डिफ्यूज हो गई। सो आई गेव यू द एग्जाम्पल ऑफ लिक्विड्स एंड गैसेस, नाउ आई गिव यू द एग्जाम्पल फॉर सॉलिड्स ऑल्सो। चलो ये भी कर लेते हैं। सॉलिड के लिए आई टेक 1 स्पून ऑफ शुगर, ठीक है, एंड आई एड इट इन 1 ग्लास ऑफ वाटर। शुगर इज इन सॉलिड फॉर्म, सो शुगर जैसे ही मैंने ऐड की इन 1 ग्लास ऑफ वाटर, पूरा का पूरा पानी में जो शुगर मॉलिक्यूल्स है वो क्या हो जाएंगे, डिफ्यूज हो जाएंगे, और पूरा वाटर जो टेस्टलेस था वो स्वीट हो जाएगा। क्यों? क्योंकि शुगर के सॉलिड मॉलिक्यूल्स डिफ्यूज्ड इन द लिक्विड वाटर मॉलिक्यूल्स। आई होप यू हैव अंडरस्टूड डिफ्यूजन। अब डिफ्यूजन का ये चैप्टर से लेना देना क्या है, डिफ्यूजन से ही वाटर और वाटर वेपर ट्रांसपोर्ट होते हैं प्लांट्स में। सी, प्लांट्स ऑल्सो नीड टू रिस्पायर, रेस्पिरेशन होता है ना, कार्बन डाइऑक्साइड इज टेकन इन एंड ऑक्सीजन इज गिवन आउट, प्लांट्स में उल्टा होता है हमारे से। सो जो कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जा रहा है और जो ऑक्सीजन बाहर भेज रहा है प्लांट, वो क्या मेथड से कर रहा है, डिफ्यूजन। आई होप नाउ यू हैव अंडरस्टूड द रिलेशन ऑफ डिफ्यूजन विद रिस्पेक्ट टू प्लांट्स। विद दिस वी हैव कंप्लीटेड द फर्स्ट टाइप ऑफ मूवमेंट इन प्लांट्स। आगे वी विल बी अंडरस्टैंडिंग ऑस्मोसिस एंड वी वुड ऑल्सो अंडरस्टैंड अ वेरी कॉम्प्लेक्स टॉपिक कॉल्ड एज एक्टिव ट्रांसपोर्ट। Hi everyone. Okay, sure. Let's continue. The first topic that we will be understanding now is osmosis. What is osmosis? Sure, samajhte hain. Osmosis is the movement of molecules. Movement of molecules matlab molecules of what? Molecules of a liquid, that is molecules of water basically. Molecules of water from its higher region to the region of its लोअर कॉन्सेंट्रेशन। मतलब सी क्या है पता है ऑस्मोसिस में, ऑस्मोसिस के लिए पहले मैं एक एग्जाम्पल देती हूँ फिर ये समझाती हूँ। कंसिडर देर इज अ वाटर टैंक हमारे सोसाइटी के ऊपर। वाटर टैंक में बहुत सारा पानी है, वो बहुत सारा पानी वाटर टैंक से बकेट में आएगा, ठीक है, थ्रू द टैप। नाउ वाटर टैंक में बहुत पानी और हमारे बकेट में बहुत कम पानी, सो कैन आई से that water tank is the region of higher concentration. Concentration का मतलब क्या होता है? Concentration का मतलब होता है a region जिसके अंदर there are more amount of molecules present of a substance. मतलब एक क्लासरूम का capacity 30 students. 30 students के capacity के हिसाब से if there are 45 students sitting, तो वो जो एक्स्ट्रा 15 students है वो क्लासरूम को कॉन्सेंट्रेटेड बना रहे हैं। मतलब क्लासरूम की कैपेसिटी से ज़्यादा, वैसे पानी जहाँ पे बहुत ज़्यादा है वो एरिया रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन, और पानी जहाँ पे बहुत कम है वो एरिया रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन। तो सिंपल सी बात है, कोई भी चीज़ ज़्यादा जहाँ पर होगी वहाँ से कम जगह पर जाएगी। फ्रॉम द रीजन ऑफ इट्स हायर कॉन्सेंट्रेशन टू द रीजन ऑफ इट्स लोअर कॉन्सेंट्रेशन। आई होप दिस इज एब्सोल्युटली अंडरस्टूड, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इट इज द मूवमेंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम इट्स रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन थ्रू अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन। नाउ वॉट इज सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन? सेमी मीन्स हाफ, परमीएबल मतलब अलाउज पैसेज। ऐसी चीज, ऐसी बेसिकली मेम्ब्रेन जो कुछ चीज़ों को जाने देगी, कुछ चीज़ों को जाने नहीं देगी। सो सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन, थ्रू सेमी परमीएबल मेम्ब्रेन टू द रीजन ऑफ इट्स लोअर कॉन्सेंट्रेशन। नाउ आई गेस यू आर एबल टू एट लीस्ट पुट अप द स्टेटमेंट इन योर माइंड अंडरस्टैंडिंग, पानी अपने हायर कॉन्सेंट्रेशन से
अपने लोअर कॉन्सेंट्रेशन तक जा रहा है थ्रू अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. आई होप द डेफिनेशन इज एब्सोल्युटली क्लियर. द डेफिनेशन कैन ऑल्सो बी सेट एज, सी इवन इन योर टेक्स्ट बुक यू हैव टू डेफिनेशन, टू पार्ट्स ऑफ द डेफिनेशन, तो कोई भी लिखो चलेगा. ठीक है, चलो. द नेक्स्ट पार्ट ऑफ द डेफिनेशन सेज दैट इट इज डिफ्यूजन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स. डिफ्यूजन इज नथिंग बट ट्रांसपोर्ट. डिफ्यूजन ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम अ रीजन ऑफ डाइल्यूट सोल्यूशन. वॉट इज डाइल्यूट सोल्यूशन? डाइल्यूट का मतलब होता है जगह के हिसाब से, कोई भी स्पेस के हिसाब से. इफ द वाटर मॉलिक्यूल्स आर मूव, आई विल गिव यू एग्जांपल फॉर दिस आल्सो. हम डाइल्यूट और कॉन्सेंट्रेटेड ये दो वर्ड्स को थोड़ा डिटेल में समझते हैं. इट वुड बी हेल्पफुल फॉर यू इन केमिस्ट्री एज वेल. ठीक है बच्चों, डाइल्यूट. नाउ इफ आई एम हैविंग अ ग्लास ऑफ वाटर एंड आई एड सम ड्रॉप्स ऑफ लेमन जूस इन इट. ठीक है, नींबू को स्क्वीज कर दिया. अब एक ग्लास पानी में 3-4 ड्रॉप्स ऑफ लेमन इज डाइल्यूट. दैट इज वन ग्लास ऑफ वाटर प्लस 3-4 ड्रॉप्स ऑफ लेमन इज डाइल्यूट. नाउ इफ आई एड वन स्पून ऑफ वाटर में 3-4 ड्रॉप्स, सेम चीज, 3-4 ड्रॉप्स ऑफ लेमन. ठीक है, तो वो होगा कॉन्सेंट्रेटेड. अब मुझे बताओ इसके हिसाब से, ये दोनों के हिसाब से कौन सा ज़्यादा सार होने के चांसेस है? ज़्यादा खट्टा, ज़्यादा सार होने के चांसेस है कॉन्सेंट्रेटेड के. क्यों? क्योंकि इसमें नम अमाउंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल्स विथ रिस्पेक्ट टू द स्पेस एरिया इज वेरी मोर, इट्स टू मैनी. लाइक 1 टेबलस्पून के एक चम्मच में पानी के मॉलिक्यूल्स कम पड़ जाएंगे लेमन के कंपेरिजन में, बट एक ग्लास पानी में पानी के वाटर मॉलिक्यूल्स आर मोर इन कंपेरिजन टू लेमन. सो दिस सोल्यूशन इज नोन एज डाइल्यूट सोल्यूशन एंड दिस सोल्यूशन इज नोन एज कॉन्सेंट्रेटेड सोल्यूशन. सी आई रिपीट माई सेल्फ, सोल्यूशन इज कॉन्सेंट्रेटेड when water molecules are less. Solution is dilute when water molecules are more. This is not something that I am contradicting to what concentration I said here. Here I meant that it is concentrated region, higher concentration region. Jagah jo concentrated hai, packed hai. Aur yahan main baat kar rahi hu solution ki. एक लिक्विड की बात कर रही हूँ. आई होप दिस इज अंडरस्टूड. सो नाउ बोथ द डेफिनेशंस ऑफ ऑस्मोसिस आर एब्सोल्युटली क्लियर. विद द हेल्प ऑफ अ डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन लेट अस अंडरस्टैंड हाउ ऑस्मोसिस अकर्स. चलो चलो, थैंक यू. We have already learned about the permeability in the membranes. Now I am putting here on the board a kind of membrane. Here we have sugar molecules. Here we have water molecules.
what are these blue color molecules? These are water molecules. Okay. What are these? These are sugar molecules. Now, where the sugar molecules are present, even there are some amount of water molecules present, but less in number. Whereas here they are more in number. Also, here one of the sugar molecule is present. Now try to understand. See, through this membrane, ये जो center part है इसको membrane बोलते हैं. ये semi permeable है. क्यों सेमी परमिएबल? क्योंकि बीच में यू कैन सी देयर इज स्पेस. ये कुछ चीजों को जाने देगा, कुछ चीजों को जाने नहीं देगा. कैन आई से इट वुड अलाउ स्मॉलर मॉलिक्यूल्स बट इट विल नॉट अलाउ द लार्जर मॉलिक्यूल्स. यस, इट वुड डू दैट. अंडरस्टैंड? सी, द शुगर मॉलिक्यूल्स विल नॉट बी एबल टू पास थ्रू द सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. ओनली देयर इज अ चांस ऑफ लाइक वन sugar molecule which is passed. I am saying this is hypothetically, मतलब ये समझने के लिए एक representation है. ये तुम्हारे textbook में भी same diagrammatic representation है, just to understand osmosis. Now this was a sugar solution जिसमें शक्कर ज़्यादा है, sugar ज़्यादा है. This is concentrated and this is dilute. What is this? This is concentrated and this is dilute. अब ये concentrated sugar solution से dilute तक क्या नहीं जाएगा? Water molecules, sugar molecules नहीं जाएंगे, water molecules जाएंगे. So this is what is semi permeable. This region with respect to water is of higher concentration. पानी के मॉलिक्यूल किधर ज़्यादा है? इधर. तो which is the region of higher concentration? This, because we are talking of water molecules. So with respect to water molecules, this is having more amount of what? More amount of passage permeability. ठीक है. So this is higher concentration solution because it has more water. But dilute, क्योंकि it has less sugar. So water will go from year to year or year to year. पानी यहाँ से यहाँ आएगा या यहाँ से यहाँ जाएगा. Obviously जहाँ ज़्यादा है वहाँ से, जहाँ कम होगा वहाँ जाएगा. हम भरे हुए क्लासरूम से खाली कॉरिडोर में जाते हैं, भरे हुए थिएटर से खाली एग्जिट पे जाते हैं, भरी हुई चीज़ों में से चीज़ें खाली हो जाती हैं. तो वाटर मॉलिक्यूल हायर कॉन्सेंट्रेशन से लोअर कॉन्सेंट्रेशन जाएंगे थ्रू अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. व्हाट इज दिस? दिस इज ऑस्मोसिस. आई होप दिस इज एब्सोल्युटली क्लियर. नाउ चलो, वी हैव कंप्लीटेड अ वेरी कॉम्प्लेक्स पार्ट ऑफ द चैप्टर, दैट इज ऑस्मोसिस. ये एक बार डेफिनेशन लर्न एंड राइट एंड ऑल्सो प्रैक्टिस द डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन. Also, osmosis is something which is observed in the root hair. We have studied the structure of root hairs. So we know that how water from the soil particles gets inside the root hair, because soil mein water is in higher concentration and root hair ke andar, jaise ye hamara root hair tha, theek hai, to pani kahan zyada tha? पानी सॉइल में ज़्यादा था और रूट हेयर में कम, और सॉइल में ज़्यादा. सो पानी कहाँ से कहाँ गया? पानी सॉइल से रूट हेयर में गया. तो यहाँ डेफिनेशन बैठ गया ना बराबर, दैट इट वॉज मूवमेंट ऑफ वाटर मॉलिक्यूल फ्रॉम द रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू द रीजन ऑफ लोअर कॉन्सेंट्रेशन थ्रू अ सेमी परमिएबल मेम्ब्रेन. रूट हेयर इज अ सेल, उसका जो मेम्ब्रेन है वो सेमी परमिएबल है. तो ये डेफिनेशन एग्जैक्टली बराबर बैठता है इस पे. यस, दैट इज द रीजन वी हैव ऑस्मोसिस इन दिस
chapter because it is related directly to the absorption by roots. Water is absorbed by the plants through root hairs, which undergo osmosis, a mode of transportation of water, to absorb water and send it to xylem vessels. I hope this was absolutely clear. Okay, let's understand a very interesting topic, active transport. See, as we know, water and minerals are being absorbed by the roots. Now, for absorbing water, sending के लिए तो xylem है, वो बहुत ही clear चीज़ है. But for absorbing water, there are different types of movements which plant shows. वो diffusion हो सकता है या osmosis, जो हम already समझ चुके हैं. But अब हमको समझना है active transport. Active transport is not for water molecules. हमने ये देखा था कि root hair वाटर अब्सॉर्ब करने के लिए क्या यूज करता है, ऑस्मोसिस और डिफ्यूजन इन सम और द अदर वे. मेजरली तो ऑफ कोर्स ऑस्मोसिस, बट दिस वाज ओनली फॉर वाटर मॉलिक्यूल्स. नाउ व्हाट अबाउट मिनरल्स? मिनरल्स का क्या? ये तो वाटर अब्सॉर्प्शन के हिसाब से हो गया. मिनरल्स को भी तो अब्सॉर्ब करना है. रूट हेयर इज ऑल्सो अब्सॉर्बिंग मिनरल्स एंड सेंडिंग इट थ्रू जाइलम. यस, नाउ मिनरल्स कुड बी ऑफ एनी टाइप. इट कुड बी आयरन, कैल्शियम, मैग्नीशियम, बोरॉन, मॉलिब्डेनम, मैंगनीज, मैग्नीशियम, बहुत सारे मिनरल्स हैं जो सॉइल में प्रेजेंट है. ये सारे मिनरल्स को रूट हेयर अब्सॉर्ब अब्सॉर्ब करके दोज मिनरल्स आर बीन अब्सॉर्ब्ड. कहाँ प्रेजेंट है मिनरल्स? मिनरल्स आर प्रेजेंट इन द सॉइल. ये मिनरल्स को सॉइल से इधर अंदर भेजना है. ठीक है, अब यू नीड टू अंडरस्टैंड समथिंग. नाउ दिस इज नॉट एज इजी एज इट वाज इन ऑस्मोसिस. ऑस्मोसिस बहुत ही इजी कॉन्सेप्ट था कि वाटर मॉलिक्यूल्स फ्रॉम द रीजन ऑफ हायर कॉन्सेंट्रेशन टू लोअर कॉन्सेंट्रेशन चले गए, बात खत्म. बट मिनरल्स में ऐसा नहीं है. मिनरल्स बाहर लोअर कॉन्सेंट्रेशन, अंदर हायर कॉन्सेंट्रेशन. ऐसे कैसे? बिकॉज सॉइल के अंदर ऑल्दो मिनरल्स आर एम्पल, लाइक दे आर टू मच इन क्वान्टिटी, बट विथ रिस्पेक्ट टू द साइज ऑफ द रूट हेयर्स, आई रिपीट, रूट हेयर के सरफेस एरिया के हिसाब से मिनरल्स आर मोर इनसाइड. मतलब अंदर जो सैप है, सैप क्या चीज है? ये देखो, हमारा जो सेल होता है, सेल के अंदर जो फ्लूइड होता है, लिक्विड, जिसमें मिनरल्स एंड वाटर है. ये कहाँ का सेल है? ये रूट हेयर सेल. ठीक है, रूट हेयर सेल में जो लिक्विड पार्ट है, फ्लूइड, जो लिक्विड पार्ट है, दैट लिक्विड इज अ मिक्सचर ऑफ मिनरल्स एंड वाटर. दिस इज कॉल्ड एज सेल सैप. सेल के अंदर का लिक्विड, प्लांट के सेल के अंदर का लिक्विड क्या होगा? उसमें मिनरल प्लस वाटर. क्या बोलेंगे? सेल सैप. ये समझ में आया? ठीक है, चलो. तो नाउ यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड दिस कॉन्सेप्ट आल्सो. रूट हेयर के अंदर सेल सैप. Concentration is quite high. Concentration क्या है? High है. क्यों concentration high है? Because cell में mineral ज़्यादा, water कम. अभी मैंने समझाया था
दैट किसी भी चीज में अगर कोई अगर मिनरल या कोई भी सब्सटेंस ज्यादा और वाटर कम हो तो उस सॉल्यूशन को क्या बोलते हैं, कॉन्सेंट्रेटेड। अब यहाँ पे भी सेल में वाटर इज लेस, वेन एवर यू योर द वर्ड वाटर इज लेस सॉल्यूशन के लिए, हाँ बच्चा लोग, ओनली फॉर सॉल्यूशन। सो वेन एवर यू योर द वर्ड दैट वाटर इज लेस दैट सॉल्यूशन इज कॉन्सेंट्रेटेड, क्या है वो, कॉन्सेंट्रेटेड। ठीक है, अब समझो सेल सैप इज कॉन्सेंट्रेशन में हाई, किधर का, रूट हेयर का। अब दूसरा चीज क्या है, सॉइल, सॉइल के अंदर भी मिनरल्स है, मिनरल्स, दीज मिनरल्स आर डाइल्यूट, क्यों, बिकॉज सॉइल में वॉटर इज मोर एंड यहां पे वॉटर इज लेस, ये समझ रहा तुम लोगों को, यहां पे वॉटर इज मोर, यहां पे वॉटर इज लेस। सो वॉट हैपेंड एग्जैक्टली, द थिंग ओवर योर इज दैट सॉइल का जो मिनरल कंटेंट है उसमें पानी ज्यादा है तो वो डाइल्यूट सोल्यूशन इज एंट्रिंग इन द रूट हेयर। So can I say it is from lower concentration? ये concentration में high है, ये dilute है, मैं dilute रख करके low concentration लिखूं चलेगा? Yes, चलेगा। यहाँ पे क्या लिखा है मैंने, higher concentration। यहाँ पे क्या लिखा मैंने, lower concentration। Mineral कहाँ से कहाँ जा रहे हैं, soil से root है। So can I say that minerals move from the region of lower concentration to the region of higher concentration? Yes, but it is against the concentration gradient. ये क्या भारी चीज बोली मैंने? Concentration gradient का मतलब होता है concentration difference. समझो one way में मैं गाड़ी चला रही हूँ, सब लोग कांदीवली से बोरीवली आ रहे हैं, मुझे बोरीवली से कांदीवली जाना है तो आई हैव टू अप्लाई फुल फोर्स, फुल एनर्जी। व्हाई? बिकॉज मैं फ्लो के अगेंस्ट जा रही हूँ, समझा? तो यहाँ सेम चीज हो रही है, लोअर नीचे से ऊपर, कम से ज्यादा, हमेशा जाने के लिए ज्यादा एनर्जी लगती है, समझा? ये एनर्जी जब रिक्वायर होती है तब और यूज होती है तब इस टाइप के मूवमेंट को कहते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। आई होप दिस इज एब्सोल्युटली अंडरस्टूड। मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स और आयंस फ्रॉम द लोअर कॉन्सेंट्रेशन। अच्छा, बाय द वे मॉलिक्यूल्स ऑफ आयंस, मॉलिक्यूल्स और आयंस ऑफ व्हाट, ऑफ मिनरल्स। वन सेकेंड, मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स और आयन्स ऑफ मिनरल्स फ्रॉम द लोअर कॉन्सेंट्रेशन टू हायर कॉन्सेंट्रेशन अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेडियंट। ग्रेडियंट का मतलब डिफरेंस, विच रिक्वायर्स एनर्जी इन द फॉर्म ऑफ एटीपी। एटीपी क्या है? एटीपी इज एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। एटीपी इज नथिंग बट एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, चलो अगेंस्ट द कॉन्सेंट्रेशन ग्रेड। अच्छा, ये क्या है एक बार समझा देती हूँ, फिर कंटिन्यू करते हैं डेफिनेशन। ATP मतलब adenosine triphosphate is the full form, it is unit of energy. When I am speaking, मैं क्या कर रही हूँ, अपना energy spend कर रही हूँ। In simple language, मैं अपना ATP spend कर रही हूँ। You do shopping and what do you give in return? Money. So that is currency to do shopping. वैसे to speak or to work, the currency
which we use for work is ATP, energy currency of our body. हमारी बॉडी को एनर्जी किस फॉर्म में मिलता है? ATP. Okay, which requires energy in the form of ATP is called active transport. I hope this definition is absolutely understood. You have also understood that this is exclusively for minerals and mineral iron. ठीक है? ये कौन से कहाँ से कहाँ जा रहा है? Lower से higher against the concentration gradient. And इसका सबसे important keyword क्या है? Uses energy. Definition learn and write at least once so that you are completely like done with the topic here. Now with this we have also completed one more type of transportation, that is active transport, and this was the last one. Diffusion osmosis case baad ye sabse last topic tha, active transport. Okay, I hope you have understood this. Okay, let us understand the next topic, that is ascent of sap. What do you understand by the word sap? See, the cell having water and minerals together, as I said, is known as sap, as I said earlier. ठीक है? Now the word ascent का मतलब क्या होता है? वहाँ पे focus करते हैं. It's a very important definition of your book, चलो. Ascent of sap बहुत अच्छे से लर्न करना है, 2 मार्क्स का डेफिनेशन है ये. यहाँ देखो, सी एसेंट का मतलब होता है अपवर्ड मूवमेंट. इट इज बेसिकली द अपवर्ड मूवमेंट क्रिएटेड बाय द रूट्स जो ऊपर पुश करते हैं. ठीक है, अभी समझते हैं अपन. अपवर्ड मूवमेंट जो ऊपर की तरफ क्या पुश कर रहे हैं? वाटर को पुश कर रहे हैं. कौन किधर से कहां पुश कर रहा है? रूट हेयर्स से वाटर ऊपर, जाइलम से लीव्स, मतलब एनी पार्ट्स, है ना. तो डिड यू नोटिस पानी ऊपर की तरफ गया? पानी के साथ साथ यहां पे जो सेल्स है वो सेल्स भी कुछ ना कुछ अपने अंदर का चीज ऊपर भेज रहे हैं. दैट अंदर का चीज इज नथिंग बट सेल सैप. सो कैन आई से दैट सेल सैप इज मूव्ड अपवर्ड इन द अपवर्ड डायरेक्शन? यस, आई कैन से दैट. सो बेसिकली जब ये सेल सैप ऊपर के डायरेक्शन में पास ऑन हो रहा है, एट द वेरी सेम टाइम जब ये ऊपर ऊपर जा रहा है, What exactly happens that ऊपर से एक suction pull create होता है जो ऊपर से खींचता है. But that suction pull is another concept जो हम बाद में समझेंगे. Now we will stick to ये जो movement हो रहा है जिसमें water cell से दूसरे cell से ऊपर वाला cell से ऊपर वाला cell जा रहा है, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं upward movement of sap, which is nothing but ascent of sap. So how will you define the ascent of sap? Ascent of sap can be defined as upward movement of sap from the roots of the plants to the upper parts of the plants to the upper parts of the plants. Which is cell to cell. By osmosis is known as ascent of sap. I hope this is absolutely clear to you. And one more thing yahan par, that ascent of sap now water mineral dono ko leke ja raha hai. Ascent word ka matlab hi upward hai. So, if there is a filling the blank type of question, that what is the movement of cell sap in the upward direction called as ascent of sap. Ascent of sap सुनने को भारी शब्द था, but देखा ना कुछ भी नहीं था. क्या चीज है? सेल के अंदर का मटेरियल ऊपर के डायरेक्शन में जा रहा है, उसको बोलते हैं ascent of sap. चलो, we have now just understood one more difficult
topic right now, ascent of sap. Okay, ascent of sap is basically a part of pathway of root absorption, जहाँ पे water and minerals are passed on from the lower parts of the plants to the upper parts of the plants.